مناصرم ودلیلم وائنا عطا تسکنہ ورزقتوہم وتمتعہ فیہا طویلہ یا کاشف الکربیم وجہ الحسین علیہ السلام اکشف کربی وقروب المؤمنین بحق اخیک الحسین یا ابل فاضل العباس علیہ الصلاۃ والسلام نزیلو کا حیثو متجہت رکابی وضیفو کا حیثو کنتو من البلاد یا صاحب العصر والزمان ادرکنی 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 ولا تہلکنی بحق امک واو جدتک سیدت النساء العالمین رب صلی علی محمد و آل محمد اجل فرجہم و ساحل مخرجہم مالک اللہ امام العصر علیہ السلام دے ظہور پاک تعجیل فرما بادشاہ اللہ و مظلوم دی آخری نماز دا صدقہ وارث خون حسین وارث خون مظلومین منتقم آل محمد امین ذوالفقار بقیت اللہ العظم شہنشاہ معظم وارث پاک دے ظہور پاک تعجیل فرما الہی آمین بحق معصومین ذکر پاک نو بارگاہ عزت وچ شرف قبولیت عطا فرما اجر و ثواب بانیان دے اور حاضرین دے مرحومین دے نامہ اعمال درج فرما مالک اللہ وقت دی حجت دی غیبت کبرا دا صدقہ ساڈے ملک تے ساڈی قوم تے اور بالخص آزاداران مظلوم کربلا تے ملت جعفریت اپنی رحمت و برکت دا نزول فرما جو مریضن حضرت ایوب کربلا علیہ السلام دے زخمی جگر دا صدقہ نثار احمد صاحب نثار احمد سپرا لکھو تین بھائی پڑھیا جائے اور دیگر جملہ جو مریضانن بلخص میرے بھائی جعفر رضا صاحب دا بیٹا خون رومن علیاں خون رومن علی امام دیاں اکھیں دا صدقہ مالک شفا عطا فرما شہدائے ملت دے درجات بلند فرما مالک اللہ وقت ظہور حجت اتنا شعور عطا فرما جو زمانے دے امام دی پہچان ہو جائے بعد ظہور مولا دے قدمہ میں شہادت نصیب فرما قبولیت دعا واسطے ہک پڑو نال والے نو آواز تے گواہ بنا کے اچھی صلوات محمد وال محمد اجل فرجہم واجب القدر عزت مآب سادات غیر سادات سیدزادے دے مرشد دے حکم دی تعمیل ہو گئی شرفا دی زیارت ہو گئی اج دے ایتھوپیا اور سوڈان وچ افریقہ دیاں دو الگ الگ آزاد ریاستن ختمی مرتبت رحمت کل ختم الرسول دے زمانے چ اس ایتھوپیا اور سوڈان نو ملا کے ملک حبش سدیا ویندا ہے اس حبش دا حکمران جس حضرت جعفر تیار دی ہجرت حبشہ دے بعد کلمہ پڑھیا بادشاہ جی زیارت ہوندی رہے ذرا تھوڑا سامنے نو آ گیا ساڈے تواڈے دور دے مہمان گجراں والا تو سید زادہ ہر لحاظ نال ساڈے موسن حضرت اشکبوس انہاں کلمہ پڑھیا نرینہ اولاد بیٹا کوئی نہ آئی اللہ ایک دھی دتی آئی جنہاں دا نام ہائی میمونہ میں اج نو رجب دی مجلس پڑھنا چاہندا ہی منت دے باوجود بانی نہیں منے تو میرے تے مجبوری بن گئی تھوڑے وقت ہی ڈھیر پڑھیے تے پوری پڑھی بسم اللہ ڈھیر ساری مجلس پڑھیے تے وقت مناسب پڑھیے لو جی پچھلے بندے تک نگاہ رہے کچھ عرصے دی علالت یعنی مرض الموت دے بعد اشکبوس دے ساہ مک گئے سات دن تک سلطنت سوگ رہا سات دن بعد دربار دے وزیر مشیر اور عمر آئے کٹھے ہوئے آؤ میٹنگ کریے فیصلہ کریے تخت کہیں بہنے ذرا حبش دا معیار وفا ویکھنا زمانہ قدیم تو جعفر رضا جی ظہور اسلام تو پہلے بھی عرب دے امیر حبش چ غلام لے آندے ہن تے کوئی پوچھیا عربیاں نو غلام کیوں نہ رکھ دے تو آدے ہن حبشی وفا بوں کریندے
बड़ी मेहरबानी, बहुत शुक्रिया। इस वजह तू हजरत खवैला पाक मलिकतुल अरब दे बाबे तो जिथे जिथे तो किसी अरब अमीर दी हिस्ट्री तारीख मिलसी गुलाम हबशी हो सी। जरा हबश तो मयारे वफा वेखना जी, अजय अमीर सफीर मुशावरत करते पे हैं या कुछ हबशी उठ खड़े, उन्हें आख्या तुहानू शर्म नहीं आती, तुहाडी जुर्रत कैसे हुई तख्त का ना लवन दे, तुहानू पता नहीं बादशाह की एक धी भी है। अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर। अब ओई उमरा सुफरा वुजरा खानदान दे शाही खानदान दे कबीले दे बाबा जी फर्द बुजुर्ग इकट्ठे होके बीबी दे दरवाजे ते मलका हया साडा सलाम, अजे मैमूना है फिजा नहीं बनी, मेरा भी सलाम, बीबी तुहाडी रैयत दी ख्वाहिश है, असा चल के दरवाजे ते आए हैं, आओ तख्त ते बैठो। मेरे दादा उस्ताद मुअर्रिख आले मुहम्मद बाबा नासिर हुसैन शाह मंगवाल आले ओ जनाब फिजा दी विलादत तो शहादत तई 3 घंटे दी मजलिस पढ़दे हन, मैं बड़े थोड़े वक्त ही सारी पढ़न लगा। मिन्नत करके मलका जंजुबार नु तख्त ते बिठा दिता, अब बीबी तख्त ते बैठे माशाल्लाह पढ़िया लिखिया चाचा जी दौर है मुर्शिद जदा पुराने जमाने बादशाह तख्त ते बवे आना फिर जिंदाना दे दरवाजे खोल दियो, कैदी आजाद कर दियो, शाही लंगर खाने दे दरवाजे खोल दियो, खुशियां मनाओ, ताजपोशी का जश्न करो, हुक्म दियो। अज यूं हुण भी आउंदा है 14 अगस्त आ गई, 6 महीने कैद माफ, नवी हुकूमत आई कैदियों की 3 महीने कैद माफ। ए बादशाही दौर का कानून है, जदों बादशाहत होंदी आई ना कोई फिजा हुक्म दिता ना कोई जश्न मनवाया ना ही चेहरे ते मुस्कराहट, खामोशी नाल 3 दिन तख्त बैठी रही। जिहड़ा खानदान का बजुर्ग ही ना शाही खानदान का रिश्ते हजरत मैमूना का चाचा, उन्होंने आख्या जाओ अगर रैयत तू कोई गलती हुई है तो माफ़ी मंगीए, हक बनता ही बीबी खुशी मनावे आ, जशन का ऐलान करावे आ, ये बीबी चुप तो अफसुरदा क्यों मन। चाचे आके सवाल किया रैयत भी आदि परेशान क्यों हो, चुप क्यों हो, अफसोस का इजहार है, खुशी कोई नहीं, जशन कोई नहीं, सिर जिका करके आदि चाचा जशन तो वह मनावे जिन्हों मंजिल मिली हो, सर उठावना बेटा दुनिया च इस तू बड़ी मंजिल, जरा जागना जी मेहरबानी करना, जरा जरा हाथ खोलना बेदार, अजे तो मजलिस हूँ शुरू हुई है, नींद का वक्त नहीं, वैसे भी सर्दी की एड्डी लंबी रात के बाद कोई 12:15 साढ़े 12 बजे सवण का टाइम नहीं, जरा जागो मैं 70 देवा तुहाडे मयार दी तुहाडे मिजाज दी। बंदे आदे तेजी ते जाकरी का जोड़ कोई नहीं है, जे बंदा तेजी नाल सारा कुछ पढ़ सके तो बीबी इस तू वड्डी कोई मंजिल है, बीबी इस तू वड्डी कोई मंजिल है, मुल्क दी शाही रैयत फौज तुसा एक इशारा करो असी गर्दना कट के खून तुहाडे पैरां ही लड़ा दईए, ए पूरे मुल्क दी हाकमियत साडे ते हुक्म चलावना, लोग ख्वाब वेदन तुहानू हुकूमत मिल गई ते चुप हो, बीबी आदन लोगों का ख्वाब हो सी दुनिया के बंदियां ते हुकूमत, मेरी ख्वाहिश है मैं अरशियां ते भी हुक्म करा। भाई बड़ी मेहरबानी, सब बोलो अंदर बार वाले हैदरी अलैहि सलातो। अच्छा बीबी जिन्हें ते हुक्म करना हो उन्हें विच रहना पौंदा है, पाकिस्तान ते हुकूमत करनी है तो पाकिस्तान रवो ते करो, यही रोला है बाबू जी, जिहड़ा इत्थे नहीं उहदा हक नहीं साडे ते हुकूमत करे, पाकिस्तानियां ते हुक्मरानी वह करे, बिस्मिल्लाह जी मालक मालक सब कुछ ही, सब कुछ ही तुहाडा जी, एहसान है तुहाडा एहसान है, बदन दे लिबास तो लैके बच्चों के शिकम में जाने वाली खुराक तक जो भी जाकिर को ले हुसैन दे आजादार घरों लैन लाड कोई भी ना योज जो बने रवी तवज्जो है जी, मालक इज्जत च इजाफा करन। बीबी अरशां ते वैसो अगला लफ्ज़ है तू भी बाबा जी कीमती अरशियां तो हुक्म करने अरशां च वैसो, फरमाया नहीं अरशां ते जाने की कड़ी जरूरत है, मैं फर्श ते वह घर लभे जिथे अरशी आंदे बहुत शुक्रिया अल्हम्दुलिल्लाह सारे शामिल हो गए, मैं जमीन तो घर लभ लिया जिथे अरशी आके सवाल कर दें बीबी कितने घर, उस वेले मदीना तो रसूल नहीं यसरब
यसरब, ओ मक्के आला बादशाह हिजरत करके यसरब पहुंच गए। मैं उन्होंने दरवाजे ते कनीजी करनी है ते ए तुहाडा तख्त जाने तुसी जानो, मैं चली। बीबी पहली गल है अपना जानशीन तुहाडे जिंदगी च इस तख्त इंसान कोई ना बासी। और एक बात याद रखना बाबा जी, ना ही हबशे च बीबी दी कोई शादी आई हजरत फिजा दी, ना ही पहले कोई पुत्र आई। ओदी वड्डी दलील है उत्थे कोई पुत्र होंदा तो तख्त जुत्ती ना रखदी, तुरदे पुत्र बहावे आ जीवो तो। जल्दी नाल या रसूल अल्लाह अलीयुन वलीयुल्लाह अलीयुन वलीयुल्लाह सा बोलना एक दफा ही मलंग हाजरी लग गई नारे घट ते मजलस चौखी पड़ी। हजरत बेटा तुसी याद कर लो ना बुजुर्ग उस्तादना दी जाओ मेरे बच्चे तुसी हजरत फिजा दे शौहर दा नाम है अबू सलीक जरकावी या सलीक या सलैक सीन लाम ये काफ का शाली जरकावी अली बादशाह आकत पढ़ाया ही। बड़ी मेहरबानी जुत्ती तख्त रख के टुर पई। अच्छा इस जुत्ती का एक बार फिजा नाज किता है मसाहिब नहीं फजीलत अलहमदुल्ला हूँ तो शायरा इस गल से कसीदे लिख छोड़ जब मैं पहली दफा आखिया ही ना बाबा जी रावल पिंडी मैं बड़ी देर लफ्ज आके खलोतर ही आई तो पता नहीं कितनी देर दुआ मिलती रही तुम अगे दुआ बड़ी की सिर्फ समझ लो तो काफ़ी है। जो बीबी कहन शाम के दरबार यजीद तख्त नाराज किया मैं तख्त बैठा मेरा हुक्म कानून है मैं तख्त बैठा मेरी कोल रैयत है मैं तख्त बैठा मैं जो अखा फौज करे। इस कई दफा जो तख्त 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 नाराज किया ना हजरत फिजा सफेद जुल्फा का परदा चेहरे तो हटा के गुस्से नाल इसल वे क्या दिन चोखा तख्तों का नाज कर नहीं मेरे सामने कम अज कम फखर न कर इो जै तख्त जिन्हों का तू नाज पे कर दें ऐसे तख्तों मेरिया जुतियां हटाया है। अल्लाह हो अकबर भाई क्या कहने तख्त जुत्ती रख के मदीने आ गई। बहुत सारिया गल्ला छड़ के नतीजा और मदीने भी लश्कर नौकर फौज कनीजा लेके नहीं सिर्फ हिक महारी एक हजरत फिजा उस महारी ने भी मस्जिद नबी दू बाहर रखे टुर जा खबरदार मेरे नाल कोई ना हो जिन्हें नौकरियां लभनिया हो अमीरी नहीं विखेंदे। बड़ी मेहरबानी मैं गरीब बन के सवालन बन के जावने पाक नबी फिजा नूं आंदा डिठा रसूल बाहर आ गए मस्जिद तो बाहर आके सर ते हाथ शायद मेरा जाती तजर्बा है मुर्शद बादशाह जी बंदा कुछ छोड़ के सईदां दी नौकरी करे ना पिछा कदी नहीं वेखड़ दिता जेड़ा कुछ छड़ के सरदारां दे दर ते आया होवे बाबा जी इन्हें कदी मुड़ के वेखण नहीं दिता। वो थाई फिजा हबश भुल गया अज्जा उठ तू लैके सर चैंदी पई आई या सर ते रसूल हाथ रख के आख्या बिस्मिल्ला आ गई मेरी धी। बड़ी मेहरबानी हजरत फिजा अपनी मंजिल ते जेड़ी फिजा जितनी दफा चाचा जी हुक्म रसूल अल्लाह फरमा रहे बिस्मिल्ला आ गई मेरी धी। बस खुद जनाब मलके जन जो बार किताब फिजा दिन जदों पहुंचद पहले मैं रसूल आखे न मेरी धी उठा ही मैं भूल गया मैं कितों आई हाँ मैं की छड़ के आई हाँ फिर पाक वेड़े च आ गई। मुर्शद जी इज्जत इतनिया मिलिया जिन्हों की मां बतूल आई उन्हें अम्मा सद्या। अल्लाह अकबर वसद्या हर कोई आंदा है बख्त होवे ना दौलत होवे शाही होवे राज होवे वतवीर जी हर कोई है ते अल्लाह ना करे कोई बख्तां ला उजड़ पवे। बुजुर्ग आदि हों अपना साया ही साथ छोड़ वेंदा है जमाती आसानी गुजारी बैठे हो पाक रसूल अल्लाह दी धी दे टुर जावन दे बाद मुर्शद जी पाक बीबी की शहादत दे बाद अगर फिजा वापस टुर वेंदी तारीख शिकवा कोई ना करेया एक कनीज आई सैंड दी जिंदगी च कनीजी की थी फिर वापस चली गई पर नहीं फिजा कब्रा नाल निभाई। हाय कर सको तो जिमें माँ के जख्मों की गवाह उन्हें धियां के जख्मों की गवाह
अल्लाह वतन टुटरियां तफिजा नाल मक्के चुटरियां तफिजा नाल करबला पहुंचियां तफिजा नाल बाबा जी 72 घंटे दी जैदी शाह जी प्यास च फिजा नाल वफाए अजा पानी मुक्का नहीं बाबा जी शहीदां दे खेमे च अजा पानी हाई ते फिजा अपने हिस्से दा पीवना छोड़ दिता क्या कहने दस मुहर्रम ढली हुई पेशी ते हुसैन खैमे च आखरी सलाम करन आए इकली मिट्टी ते बैठी रोंदी आई हुसैन पूछे अम्मा वखरा रोंदे बैठे हो वो जिन्हां दे पुत्रां दे जनाजे खैमे च आए उन्हां दे नाल बह के रोवो आ रो के आदि आज बैठी रोंदी आ इस वास्ते मैं तू दस्या होया ने इंज उजड़ नहीं वाह भाई वाह मैं खत लिख के पुत्र सदाइया तैथू पहले अपने सारे पुत्र को हाइया मैं बिस्मिल्लाह करा हुसैन आदे नम्मा मामा पुत्र टोरन हर मां टुरद आखे मेरा पुत्र वन अल्लाह दे हवाले मेरी मां जख्मी होके मदीने सम गई अम्मा कनात दे बूए तई लगी आ मेरा हाथ उच्चा करके आख चाहे फिजा दा पुत्र भी आंदा वाह भाई वाह कमाल मुर्शद जी रूहानियत बबशाह जी किबला नतीजा देवा पत्थर जिम्मेदारी नाल प्यादा बाजार च वसण वाले पत्थर जेडे फिजा तू बच्चे ना हो किसी सही आजादी नू लगदे आ वस दे पत्थरां दी बारिश पत्थरां दे सामने दीवार बन वेंदी आई हजरत इमाम हुसैन दी मदाखानी दे हवाले नाल एक बड़ा मारूफ नाम है जनाब मलिक जाफर रजा साहब उन्हां दा मेरे बाद खिताब है भाई तू लैके ओ मस्जिद च बैठे आखिरी बंदे तक कैद दियां सहूलतां च फिजा नाल दरबार दी पेशी च इतना शिमर मारिया मेरे को मुतबादल लफ्ज हाई सही मैं जान के पढ़िया नहीं मैं तुम मलके जंजबार दी इतना ताजियाने नाल शिमर मारिया जिथे खली आई पैरां हेठ खून दा चश्मा बन गया वो चांदा ही फिजा हट वने अली दी धी दा पर्दा हट वने 9 घंटे दी पेशी च अली दियां धीयां दा बुरका बन के न फिजा सज्जा पैर चाया न खब्बा पैर चाया अपने आप नू आदि आई मत मैं सज्जा पैर चावा ते आलिया दा पैर जमीन ते होवे वाह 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 मरहबाज रकम अल्लाह मरहबाज रकम मिना सैयदा मासूमा दफन होई तफिजा नाल 120 चू 12 वलियां तफिजा नाल दूजी वारी आलिया शाम गई तफिजा नाल हाय एक रजब है अज मेरे ख्याल 9 हो गई ते 5 दे बाद अली दी जख्मी धी दा जनाजा होना जै अजा हाय नहीं कीती बिरा दे कातलां दे शहर च सजाद दी फट्टी होई आबाद कफन पा के अली दी धी सम गई प्यो पुत्र टुर गए फिजा कबर ते एक दिन इो टाइम होया दोपहर ढलन इो इो वक्त होया कबर ते हथ रखे आलिया अज जुमे रात है आवन आली रात है जुम्मे दी अरब च रसम है जुमे रात ते जुम्मे नू लोग कबर ते आंदे ओए होए होए अपने वारसां दी कबर ते दीए जला वेंदे चराग रोशन कर वेंदे अली दी धी इत्थे कब्रिस्तान बहुत वड्डा है ते धी तुहाडी कल्ली है मैं सदके इजाजत दियो तो एडे वड्डे कब्रिस्तान च उस कल्ली कबर ते मैं चराग जलाई आवां अम्मा मेरी धी नू मेरा सलाम दे के आखे तू कल्ली नहीं फुफी शाम आ गई आ 70 मैं पढ़ा ते हाय दी तैयारी कोई एक अद्धा रह गया तो हाय दी तैयारी करे भाईजान 9 मील पूरे 14 किलोमीटर पता नहीं कितनी बार दा जवार हां शाम दा ते झोली चाई खला शबीर दी जख्मी बहन दे बाजार च औखा टुरन दा सदका मेरा अल्लाह इन्हां आजादारा नू रिज़्क इतना दे इस साल शाम दी जवारी कर
और भाई जी वड़ी दुआ दे के जा रहे हैं बनिया ने मजलिस हाजरी ने मजलिस, मेरा अल्लाह इन्हों इतना रिस्क देवे जदा शाम का हुक्म आवे ना वे कले ना होवे, माँ नाल होवे भैन होवे या धी होवे, घर की गैरत नाल उस बाजार जिथों सजाद फुफिया नाल गुजरे वह तेन जाकर मौलवी तू पुछना ना पोसी जो कफा ने ची चौथे इमाम दा खून रुकदा वाह भाई वाह नाल वो अल्लाह करके रोवन अला अपने किसी दुखे ये तुहाडी हाय तुहाडा आंसू अमी ने शुमारे अल्लाह शाम दी जवारी रिज़्क माल जान औलाद वो सत बरकत उन्हें ये आजादारी का सिलसिला इन्हें कायम व दायम रवे। मुर्शद बाबा जी तुसी दो सैयद आदे तो मैं वाकिफ यकीनन मजलिस सैयद हुसैन मैं हथ बदी खला सैयद ना भुले करो उमती भुल जावन गैर सैयद भुल जावन खैर है सैयद ना भुलेन रोज शाम अल मुँह करके फिजा ते सलाम किया करो तो सर सैयदा दियाँ कयामत तक नस्ल मकरूज जराबे फिजा दे एहसाना दियाँ भाई जान पूरे अल्लाह तानू विखावे जिथे आलिया की कबर है उतो मुसाफर आला कब्रिस्तान 14 किलोमीटर 9 मील इसे ले टुरी पहुंची तो रात कब्रिस्तान के दरवाजे तक सिपाही नजर आया जिहड़ा रोंदा खलाई जवानी तेरे लुड़दे आंसू दी अजीजम का समय से रोंदे जवान दे सामने आके अपने आप नूं आदिए गैरत वाले रोंदे मैं शाम दी फौज दा पहला बंदा इंज रोंदा डिठा है ए यकीनन गैरत वाले ए मन रा दस ऐसी कोल आई पुत्र सिपाही मेरा सलाम अम्मा मेरा सलाम फिजा दा सवाल तो नई कयामत आई फिजा पैया दी एक गल पुछनी है जुल्म तो ना करे से नहीं अम्मा मैं तो आप किसी गरीब की गुरबत ते वदा रोना फिजा सिर चिक्का करके आ दिए सवाल समझ जाते जिंदगी दर आई सामान्य गम में कब्र तक दर होने फिजा पैया दिए 4 साल पहले इस कब्रिस्तान हुसैन द खून रोवन अल पुत्र जंजीरा दे पलक ते रस्सिया दा कफन पवा के एक छोटी जी बहन दफना गया मरहबा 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 जरो कमल अल्लाह भाई मरहबा आफरीन दस सकदा उदी कबर किथे ओ जवान जवानिया माणो फौजी अगे रोंदा खलाई चोखा रोना सिर झिका करके आ दे बीबी उन्हां दी गरीबी नूं मैं खला रोना मुद्दत च पहली दफा इतनी मुद्दत च पहली दफा कहीं उस कबर दा पुछे अम्मा मैं नाल न लै वंज कब्रिस्तान दाखिल होवां कब्रिस्तान दे आधे झिकी जाओ सी कली कबर हो सी ते वड्डी निशानी आई हर कबर ते चराग जलदा पियो सी जेड़ी कबर ते चराग ना होवे समझ वंजे इयो हुसैन दी कली दी है वाह भाई वाह भाई वाह आफरीन मरहबा जरो कमल अल्लाह मैं बिस्मिल्लाह करा भाई क्या कहने हाय हुसैन शाबाश हाय हुसैन फिर एक रात नहीं दो कब्रां दे आधे च 35 साल फिजा इतना टुरी जो राह बन गया वो जंगल आई राह कोई ना इतना टुरी राह बन गया 95 हिजरी का मुहर्रम 5 मुहर्रम तू पहले 6 कड़ी जुमेरात कबर ते चराग जला के छोटी मासूमा पैया दिए बीबी हुण कोई किस्मत आला आसिया तेरी ज़ईफा ते थकी हुई दादी दी नौकरी मुक गई मेरी ये आखरी हाजरी है ना आ सका तो समझ वने मेरे साह मुक गए एक गल करके कबर तू उठी ते वत झण पई झणी क्यों कबर आली कोई गल पूछी होया तो नहीं मैं मुल्क च नहीं दुनिया च कितनी है सतर आखी होवे ते शरीफा दी हाय बुलंद ना होई होवे इन्हें सिर चिका ते कबर नाल रोमन लग पई सवाल केड़ा हाई कबर आली हौले हौले आखे हाय दादी कदी कोई मदीने चू आ जाई कबर चुमके आदि यही हो जाइया गल्ला ना कर कोई आवे तो पहले तेरी कबर ते आदि इंशाला मेरा तो हुण शाम कोई ना आवे मैं परेशान हो के पुछिया ताए तेरे को पुछ दी हम कोई आवे तो मैंने पूछ के दस तो सही भला रात रुकी है सी या कोई ना कहीं मेरे सजाद नू वसन दिता है शाबाश आफरीन मरहबा जरो कमल अल्लाह
जी बिस्मिल्लाह करें सरदा पुरसा सही अदा दी सुन्नत अल्हम्दुलिल्लाह सारे शामिल हो गए। कोई आवे तो मैं पूछना चाहती हम ज़ैनुल आबिदीन दी अखी का खून रुके आई सही कड्डो ते 17 दिन बस फिर वल्लाई 5 मुहर्रम ढल्ले दुपार कबर ते हाथ अली दी थी नौकरी तो आज मुक गई मैं मर वजा कोई दफन चकरे सी पर क्यामत तक तेरी औलाद नू सईदा नू बंदे गिले दे सन मां सदेंद्र है जनाजे ते कोई ना आया कबर अली आखे अम्मा तू बेवारिस तने मदीने अल हथ कर ते आवाज दे कबर तू ज़ईफा कंबदा होया सर औखा चाया लरजां हथ मदीने अल वधा के इंज नहीं आख्या मदद कर सिर्फ इतना आख्या मेरा औखे बाजारा दा संगती दुखां दी भाईवाल दा आखरी सलाम भाई क्या कहने क्या कहने यार अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन साहिबाने मार्फत इच पढ़ रहे हैं मुर्शे दूर दा सफर करके आए तो सफर दा मुल पवे मैं सता रखा बस सलाम दी आवाज मदीने पहुंची लजपाल कितने सैयद जहर मिली हुई जेड़ा कुछ जिगर बच गया ना शाम चो अगे अखी चू लुड़दा रिया आज मुंह चू पिया लुड़दा है सज्जे करवट कदी खब्बे करवट इतना तड़पेन जो जान पै सजाद पलंग तू ते मिट्टी ते जान के हाथ वधा के आदन जिकियां गल्ला ना कर तू कोई बेवारिस है औलाद पूछे बाबा कहंदे नाल गल्ला पै करें दो बाकर ललूम दा हाथ नप के आदन शाम दे बारू सर फिजा ते गई है बदली मौत दी छाए मेरी पग दा वारिस जल्दी जा मता दिल हुंदा घबराए बाबा तुहाडा आखरी साह है कफन न पवावां दफन न करा उच्चा रो के आ दिन इंतजार करे समय को गुसल कफन देवे बाद दे वेच पहले फिजा नू वांज दफनाए नहीं भुलदे वक्त शरीफा नू साडे पालन वाली माँ है मरहबा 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 जो रुकम अल्लाह मरहबा जो रुकम मिन सैयदा जो चांदा बेटा हुण तुसा शामिल होयो आओ ने वाहिदे बाकर उलूम टुरन लगन ते इमाम फरमाया बाकर जी बाबा एक तो नवा कफन ले वन मेरे सलाम ही देवे वो मेरा पुछसी तो मेरी हालत ही दसे कोई लगावे तो जनाजा दे छोड़े जे फिजा देवारे सामन तो जनाजा दे छोड़े ते मेरा लाल साड़ी दुखां दी बईवाल है जनाजे नाल भावे हबशी वजना पवी लगा वन आने वाहिद चश्मे ज़्यादा ने चिमाओ में बाकिरुल उलूम अलैहि सलाम शाम पहुंचे तज़ईफा दी कबर ते पेशानी अली दी दी दिल मुंह बेकरारे शाला मदीने खैर होवे मैं साद मारिया है अजा आया कोई नहीं बस अजे आधी बैठी आई हौले हौले कन्ना ते आवाज आई दादी मेरा सलाम हजरत फिजा होए जै सईदा नू वसदा ही डिठा है जै लुटींदा ते उजड़दा ही मैं कदी नहीं पढ़िया भुल गई मैं कदी नहीं आखिया गिले दिते भुल सकदी नहीं इंज डिठस वत कबर अल डिठस कितनियां मेरिया नौकरियां बाबा जी ना 17 ते तमाम हो गई कबर ते हाथ रख के आदि अली दी थी मैं जदा तेरी कबर ते बवा तू अकबर दियां गल्लां करे दी तेरी एक हसरत है तू आदियां अजा पूरी दाढ़ी लत्थी नाई ते नेजा खा गया मैं अली अकबर नू मुकम्मल न डिठा कबर छोड़ बाहर आ बाकर आया कल इंज लगता है अकबर मुकम्मल हो के वल आया आ हा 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 मरहबा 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 मैं बिस्मिल्लाह करा वाता दिए बाकर मुमकिन ही नहीं हो ही नहीं सकता मैं आखा मेरे थोड़े सा ते होवे खैर ते तेरा बाबा ना आवे जमीन ते बह के आ दिन खैर कोई नहीं जहर खा गई मेरे बाबे दे थोड़े सायर मेरिया बहना दे वैन बुलंद कंबदे हुए हाथ पैर वधा के आ दिए बाकर पहले मोहम्मद तू लंबी जिंदगी मंगी आई तुसा अपने जमाने दे मोहम्मद बाकर उल उलूम मेहरबानी कर एक दिन जिंदगी दई वधा मैन खूफे मैन मदीने ही पहुंचा लफ्ज़े मदीना या दादी एक दिन की जिंदगी लेके मदीने के करे सो हौले हौले आदि दिल ले जैदे नाल शाम ताई जनाजे चवाए नो दा जनाजा चवाई आवा
मैं वाह भाई वाह वाह भाई वाह वाह भाई वाह जिन्हें उस दे जनाजे ते वाल खोलने हैं कोई शाम सम गई कोई मुसाफर आले कब्रिस्तान शाला तुहाडा भला होए शाला तुहाडा भला होए नहीं दादी थाऊं दुनिया छुड़े सो कोई वसीयत बस लफ्ज़े वसीयत आया झण पई बाकर फरमाया कोई वसीयत हुण तवज्जो मेरे अल कर सो मैंने दस्या ने एक बजे अज़ान ने मैं एक बजे हुण तक छड़ गया वा या छड़न वाला वा मैं मिंबर ते ज़ैदी साहब तों पूछे है तो मैनू पता है जो अज़ान वास्ते रुकना है मेरे इल्म च है जदन अज़ान आवेया ना ते लोग आखना मुहम्मद उर रसूलुल्लाह मदीने अल मुंह करके सारियां दियां ना ना उम्मत नू आख या तेरियां अजाना ना होवे या तेरियां धीयां नू ना मारे अजाना ही तेरे ना वाह भाई वाह वाह भाई वाह बस खत्म मैं बिल्कुल करीब आ गया बाकर फरमाया काई वसीयत ते आ दिए हिक्का वसीयत है तू लई वदे नवा कफन ते मैं जैंदी कबर ते बैठी हाँ इस आबाद कफन पाया होया बाकर हिक्का मिन्नत ला मैं नवा कफन न पवावे मेरी वफा ते हर फासी आफरीन मरहबा जरकुमल अल्लाह आफरीन भाई कोई असर नहीं मैं जा रहा सलाम करके एक सतर वेण दी आखा इज्जत आले वीर नु बाबा जी सरकार मैं मिंबर देवा हाँ भाई सर उठावना इो गल की सा मुक गए वकत मुहम्मद जन्नत दियाँ हूरा बुला के माफ करना इस तो ज्यादा पढ़िया नहीं जा सकता वक्त दे रसूल जन्नत दियां हूरां बुला के सैयदा दी कनीज दा वसल कराए मुहम्मद मुस्तफा जन्नत चू हुक्म दिते वन्यो मेरी धी दी भैन मर गई है मेरिया धीं दी गरीबी का बुरका मर गया है अपने जमाने दे रसूल हुक्म दिता जन्नत दियां हुराइयां फिजा दा कफन ते बाकर जनाजा राह ते रख के राह बैठे वे दिन पता नहीं केड़े वेले आसन कदी कदी आ दिन जल्दी आवा अज मेरे दरवाजे ते दो जनाजे कुछ देर बाद चार फिजा दे पुत्र 400 संगती नाल लभदे वदन कै दसे आई जो तुहाडी माँ हुण शाम रांदी है आदेन माँ मदीने आवन तो मना किया शाम तो नहीं पता करिए शाम क्यों गई सफर च पता लगा ने जदन दे सैयद उजड़े ना कबर नाल वदीने बहदी है शाम दे बाहर अली दी धी दी कली कबर ते नौकरी करें दी है और इस इलाके दे सादात गैरे सादात बस बाकर नू डिठन है जनाजा डिठन है हजरत फिजा दा वड्डा पुत्र छोटे भरा नू आदे या माँ हुक्म दिता ही किसे जंगल च कदी जनाजा कला वेखो तो छोड़ना नहीं न तबा की जिंदगी हाथ मले सो शाबाश आफरीन मरहबा अजरुकुम मलल्ला आ कल्ला जनाजा है नाले इयो ता शाम है मता इथाउं पता लग वने साड़ी माँ किथे फिजा दे पुत्र लथे एनु वफा देन मलक जंजुबार दे जनाजे दे नाल खलो के माँ दे जनाजे दे कोल खलो के सके पुत्र बाकर तू पुछे थोड़ी के लग दी है मेरी दादी है फरमाया अच्छा जवान असी तुहाडी दादी दे जनाजे शामिल होने दफन शामिल होने तुस कल्ले हो इहदे बदले एहसान करो सन दसो इस शहर दे बाहर कायनात दे अमीर दी रुली होई धी दी कबर किथे ओदी कबर ते साडी मारां दी असां मां नूं मिलणा बाकरा दिन मेरी दादी दा जनाजा तुसां चवाओ तुहां तुहाडी मां मैं मिलावा आफरीन मरहबा अजरुकुम अल्लाह अजरुकुम मिना सैयदा सफ़ा लग गई वजू हो गया ढेर सारिया कतारा इमामत वास्ते बाकर सामने जनाजा कदी बाकर सजे वे दिन कदी खबे वे दिन फिजा दा पुत्र आ दे जवान जल्दी जनाजा पढ़ा सा लम्मा पद करने हर शिया जान दे फिक्का जाफरिया जवार सा तू पुछी दे इजाजत दे मैं जनाजा पढ़ावा इमाम मोहताज नहीं आता मगर जनाजा पढ़ावन वास्ते तारुफ करावन वास्ते जदा फिजा दे पुत्र आके जल्दी पढ़ा पिछे मुड़ के मोडे ते हाथ रख क्या दिन दाऊद इजाजत दे तेरी माँ दा जनाजा पढ़ावा आफरीन भाई आफरीन भाई मरहबा भाई अजरकुम अल्लाह मैं बिस्मिल्लाह करा मैं हजार दफा हजार दफा हजार दफा
तेरी माँ का जनाजा पढ़ावा मेरी माँ है तेरी माँ है मैं बा करा हो आलिया दी मजारे नमाज मुक्की भाई जान जदा जनाजा पढ़ी वने रिश्तेदार आखरी दफा चेहरा वे देर फिजा दे पुत्र जनाजे दे नेड़े आ गया देना अम्मा साडा सलाम होई लफ्ज़ है अम्मा कन्ना ते आया ते कफन तड़प गया दिया है बाकेर ए जो मैंने अम्मा पिया सदेंदा ए कोई मेरा हसन है ए कोई मेरा हुसैन है कोई मेरा गाजी वावा आफरीन मरहबा अम्मा वतन आले पुत्र आए नी जदा बाके रखे वतन आले पुत्र आए नी कफने चा दिए इन्हां नूं आख मैं इन्हां दी कुछ नहीं लगदी ए मेरे जो पुत्र आए न उस वेले क्यों नहीं आए जदा अली दियां धीआं लुटी दियां रहियां बाकेरा दिंदा दी उस वेले इन्हां दा आवना मंजूर नहीं अज आ गए मैं पिया दा पुत्रां नूं मिल पाओ जेंदे मजहबे च मातम वाजिबे वत फिजा चुप कर गई ते पुत्रां मां दा चेहरा डिठा जख्मां दे निशान डिठे पुराना कफन डिठा पैरां ते हाथ रख्या दिन जितने ताईं नौकरी कीती है ससा मिलन नहीं आए अज मर गई है इजाजत दिओ असा मां दा जनाजा वतन ते लै वंजणा है वतन दा नाम आया बाकर आलिया दी मजार ते जान पैन कबर च अली दी दिया दी रो नहीं वंजन दे जेंदे हो मेनू लांदे आवेंदे शुक्र कर कोई फिजा दा जींदा वाह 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 आफरीन मरहबा आफरीन मरहबा एक सत्तर वेण दी ते सलाम पिया करे ना टुर पिया जनाजा साह मुकिया नली दी धी दी कबर ते दफन वनोई मलक जी नौ मील दूर जनाबे मासूमा दे नाल ए जनाजा सफर वेंदा करेंदा बाके नू पीवा खियाई भावे हबश वजना पवी जनाजे दे मगर लगा वने जदा कब्रिस्तान मुसाफरा वाला आया अचानक जनाजा मिट्टी ते रख गया दिन मौला तुसा जानो तुहाडी आ जाने बाके राधे नगे मिलता करके जनाजा मंगिया ने हुण मेरे हवाले क्यों करे दे हो उस वेले पुत्र फिजा दे आ दिन मौला पिछे दसाए पहले दसो वे छोटी जई कबार कहंदी है बाके राधे ने मेरी कह दिन फुफी दी मजारे फिजा दा पुत्र आ दे तो लग दे पया से या कबर चूंदो रस्सियां ले हाथ बाहर आए असा गौर कीते ता कोई कह दिन आई जड़ी रो गया दी आई मैं डरी ओई छिमार कांदी मेरे कोल न पियू न मार ना छोड़ के वन तनहा ओ मैं